हेलो गाइस, चिल्ली का ऑर्डर आते ही हम चिल्ली बनाने लग गए हैं। तेल डाले, प्याज मिर्चा गाजर बीट डाल के हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाले, सॉस टमाटर चिल्ली सोया सॉस डालकर मसाला सभी डाल लिए। डालने के बाद मंचूरियन बॉल्स डालेंगे। मंचूरियन बॉल्स डालने के बाद इसको थोड़ा सा भूंजेंगे। भूनने के बाद देख सकते हैं लाजवाब हमारा मंचूरियन बन के तैयार। थैंक यू, बाय बाय।